डीजल गाड़ी रेस की मारुति की डीजल गाड़ी, जिसकी आज मैंने क्लच करा, क्लच बेरिंग सही था तो इसमें हाइड्रोलिक क्लच है। तो फटाफट मैंने इसकी क्लच खोली। क्लच खोलने के बाद क्लच प्लेट कस रहा था, क्लच प्लेट खोल रहा तो खोलने के बाद कसी, फिर फटाफट मैंने ये काम किया कंप्लीट कर कर। और हमारे इधर एक काला भी है, उसका चेहरा अगली वीडियो में दिखाएंगे। तो बोल्ट स्लिप हो गया तो इसीलिए छेनी से खोले जा रहे थे, क्योंकि बोल्ट खुल नहीं रहे थे। काफ़ी दिनों के बाद क्लच खुला था। क्लच हमारे यहाँ एक काले नाम के लड़के का मैंने नाम धरा था क्लच। कोई बात नहीं, डीजल गाड़ी की क्लच